आजादी के अमृत महोत्सव के कार्यक्रम की श्रृंखला में संस्कृति मंत्रालय द्वारा श्री रामचंद्र मिशन हार्टफुलनेस संस्था के माध्यम से आगामी 7 से 9 अप्रैल को अजमेर में योग महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। आजादी का अमृत महोत्सव के कार्यक्रमों की श्रृंखला में संस्कृति मंत्रालय द्वारा श्री रामचंद्र मिशन हार्टफुलनेस संस्था के माध्यम से आगामी 7 से 9 अप्रैल को अजमेर में योग महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। योग महोत्सव के आयोजन समन्वयक सेवानिवृत्त IAS के शर्मा ने बताया कि स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। इसके अंतर्गत प्रत्येक स्तर पर विविध गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। संस्कृति मंत्रालय द्वारा रामचंद्र मिशन हार्टफुलनेस संस्था के सहयोग से पूरे देश में योग महोत्सव के आयोजन किए जा रहे हैं। राजस्थान में 12 स्थानों का चयन इस कार्य के लिए हुआ है। अजमेर में योग महोत्सव 7 से 9 अप्रैल को होगा। योग महोत्सव के लिए DRM ऑफिस के पास स्थित रेलवे JLO ग्राउंड निर्धारित किया गया है। उन्होंने बताया कि हर दिल ध्यान और हर दिन ध्यान की थीम पर आयोजित होने वाला यह योग महोत्सव प्रत्येक अजमेर वासी को स्वस्थ जीवन शैली के लिए प्रेरित करेगा। योग अपनाकर व्यक्ति शतायु से भी अधिक जीवन जी सकता है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत संस्कृति मंत्रालय, भारत सरकार, हार्टफुलनेस संस्था और रामचंद्र मिशन इनके संयुक्त तत्वाधान में अजमेर शहर में दिनांक 7 से 9 अप्रैल को प्रातः 6 से 8 बजे और दिनांक 7 और 8 को सायंकालीन सत्र 6 से 7:30 बजे होगा। ये योग महोत्सव का आयोजन JLO ग्राउंड में, जो DRM कार्यालय के पास स्थित है, वहाँ पर है और वहाँ पर हमारी पूरी व्यवस्था की हुई है। मैं आप लोगों के माध्यम से अजमेर शहरवासियों से निवेदन करना चाहूँगा, अपील करना चाहूँगा कि वो सपरिवार इस कार्यक्रम में भाग लें, क्योंकि योग, आसन, ध्यान, मुद्राएं, ये सब हमारे स्वस्थ जीवन के लिए बहुत आवश्यक है।